गाइस मैं मेरे झूला के ऊपर सोया था और गाइस अचानक से आवाज आ रहा है। ओ भाई साहब। हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और न्यू वीडियो में। गाइस यार जो आज की चैलेंज है वो होने वाले हैं काफी ज्यादा मजेदार, क्योंकि भाई आज की इस वीडियो के अंदर मैं करने वाला हूँ ओवरनाइट सर्वाइवल चैलेंज, वो भी झूला के अंदर। तो गाइस सबसे पहले अभी मैं आप लोगों को झूला दिखा देता हूँ। तो चलिए गाइस मैं अभी आप लोगों को झूला दिखाता हूँ। ये रहा गाइस झूला, कुछ ऐसा है, ये देखो गाइस। बाकी गाइस बहुत ही ज़्यादा मजबूत झूला है, ये बहुत ही ज़्यादा मजबूत झूला है गाइस, ये देखो। और बाकी गाइस कुछ ऐसा ही है झूला, इसके अंदर मैं करने वाला हूँ ओवरनाइट सर्वाइवल चैलेंज। गाइस इधर से आप लोग झूला देख लो, कुछ ऐसा है। तो चलिए गाइस अब मैं चलता हूँ मेरे झूला के ऊपर। ये रहा गाइस सीढ़ी से चढ़ना पड़ेगा झूला के ऊपर। तो चलिए चढ़ता हूँ गाइस। ये देखो सीढ़ी से मैं अभी जा रहा हूँ मेरे झूला के ऊपर, ये देखो गाइस। फाइनली गाइस मैं अभी आ चुका हूँ मेरे झूला के ऊपर। ये देखो गाइस, ये रहा झूला, ये देखो ऊपर से कुछ ऐसा है झूला। और बाकी गाइस झूला के ऊपर से कुछ ऐसा व्यू दिखता है, ये देखो। तो गाइस अभी मैं बैठ चुका हूँ मेरे झूला में, ये देखो गाइस। ये देखो ये रहा मेरा झूला। और गाइस ये रहा मेरा सामान वगैरह, एक है बिस्किट और एक है केक और है गाइस ये वाला कुरकुरा, ये देखो गाइस क्रुक्स वाला कुरकुरा। और एक गाइस रोनी चाना और एक आलू का चिप्स। गाइस खाने पीने की चीज़ वगैरह तो मेरे पास एकदम फुल है। बाकी गाइस ये रहा मेरा झूला, आगे है सीढ़ी। और ये रहा गाइस झूला, बहुत ही ज़्यादा मजबूत है मेरा इस झूला। तो गाइस अभी मैं खाने वाला हूँ यहाँ पर बिस्किट। ये रहा गाइस बिस्किट, तो चलिए ओपन करके खाता हूँ मैं बिस्किट। ये रहा गाइस बिस्किट, तो चलिए ओपन करके खाता हूँ। ओपन हो चुका है, अब खाता हूँ गाइस। ये देखो तो गाइस मैंने बिस्किट तो खा लिया। और गाइस अभी भी मेरे पास 4 चीज़ है। तो गाइस अभी मैं खाने वाला हूँ ये वाला कुरकुरा, ये देखो गाइस। तो चलिए इसे मैं खाता हूँ। और गाइस बाकी फिर भी मेरे पास 3 चीज़ रहेगा, 2 चीज़ और एक केक। गाइस ये तीनों चीज़ तो मैं रात में खाने वाला हूँ। अभी गाइस मैं ये वाला कुरकुरा खा लेता हूँ। तो चलिए गाइस खाता हूँ ये वाला कुरकुरा। ये रहा गाइस क्रिकोस वाला कुरकुरा, तो चलिए खाता हूँ। हो चुका है ओपन, अब खाता हूँ गाइस। ये देखो कुछ ऐसा है कुरकुरा। गैस कुरकुरा भी मैंने खा लिया। और गैस अभी मैं थोड़ा पानी पीने वाला हूँ। ये रहा पानी का बोतल, तो चलिए अभी थोड़ा पानी पीता हूँ। गैस पानी मैंने पी लिया, ये देखो। गैस जो मेरा चैलेंज है वो तो होगा रात में स्टार्ट। और गैस मुझे बिताना है इस झूला के ऊपर पूरी रात। बाकी गैस कुछ ऐसा व्यू दिखता है, ये देखो। तो गैस रात में होने वाला है मेरा चैलेंज स्टार्ट। तो मैं मिलता हूँ आपसे रात में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। तो फाइनली गाइस अंधेरा हो चुका है और जो चैलेंज है वो होता है अब मेरा स्टार्ट। बाकी गाइस ये रहा मेरा झूला, इसके अंदर मैं बिताने वाला हूँ पूरी रात। ये रहा गाइस झूला, ये देखो गाइस झूला रात में कुछ ऐसा है। इसके ऊपर गाइस मैं पूरा रात बिताऊंगा, ये देखो गाइस। बाकी गाइस अंधेरा भी हो चुका है, ये देखो गाइस। और गाइस अब होता है मेरा चैलेंज स्टार्ट। तो चलिए गाइस अब मैं चढ़ता हूँ मेरे झूला के ऊपर, सीढ़ियों से चढ़ता हूँ और शूज़ में नीचे ही उतारता हूँ और चढ़ता हूँ गाइस, कुछ ऐसे करके। ये देखो गाइस चढ़ता हूँ झूला के ऊपर। तो गाइस अभी मैं आ चुका हूँ झूला के ऊपर। बाकी गाइस कुछ ऐसा ही है झूला, ये देखो गाइस। ये गाइस बहुत ही ज़्यादा मजबूत झूला है ये। इसके अंदर मैं अभी हूँ झूला के ऊपर। और गाइस यहाँ पर है मेरा कैमरामैन आजमल, ये देखो गाइस। ये रहा आजमल मेरा कैमरामैन। और बाकी गाइस ये रहा मेरा खाने पीने की चीज़ वगैरह। एक है पानी का बोतल और गाइस एक है केक, एक है रोनी चना और एक है ये वाला चिप्स, ये देखो गाइस। बाकी गाइस मेरे पास इतना ही सारा सामान है। इसी वेफर्स को खा करके, एक वेफर्स, एक रोनी चना, एक केक, गाइस इन्हीं चीज़ को खा करके मुझे इस झूला के अंदर बिताना है पूरा रात। बाकी गाइस रात में कुछ ऐसा व्यू दिखता है, ये देखो गाइस। चारों तरफ से अंधेरा ही अंधेरा, सुनसान, ये देखो गाइस। तो गाइस मेरे पास है 3 चीज़ खाने का। तो गाइस अभी मैं खाने वाला हूँ यहाँ पर केक। ये रहा गाइस केक, तो चलिए इसे मैं ओपन करके खाता हूँ केक। ये देखो गाइस ये रहा केक, तो चलिए खाता हूँ। ये रहा केक गाइस, तो चलिए इसे मैं खाता हूँ। हो चुका है ओपन, अब खाता हूँ गाइस। कुछ ऐसा है केक, ये देखो।
ये देखो गाइस, अब खाता हूँ। गाइस मस्त है एकदम। थोड़ा पानी पीता हूँ गाइस मैं। गाइस पानी तो मैंने पी लिया और गाइस केक भी मैंने खा लिया। और गाइस अभी मेरे पास दो चीज़ और है। ये देखो गाइस, यहाँ पर है आलू का चिप्स और एक रोनी चना। तो गाइस इन दोनों में से अभी मैं कौन सा खाऊंगा? गाइस ये चिप्स खाता हूँ मैं, आलू का चिप्स। ये रहा गाइस आलू का चिप्स। तो चलिए खाता हूँ आलू का चिप्स। ये देखो गाइस, कुछ ऐसा है। हो चुका है गाइस ओपन आलू का चिप्स। अब खाता हूँ। गाइस आधा आलू का चिप्स मैंने खा लिया और गाइस आधा अभी बचा है। ये मेरा, मैं कैमरामैन को दे देता हूँ, वो अभी चला जाएगा मुझे यहाँ पर अकेला छोड़ के। ये ले ले, ये गरीब गरीब, ये ले, ये देख तेरे लिए मैं बहुत सारा बचा के रखा हूँ। ये ले गरीब गरीब गरीब, ये ले गरीब। गाइस मैं जा रहा हूँ इसे अकेला छोड़ के। गाइस ये तो मुझे छोड़ के चला गया और गाइस मुझे इस झूला के अंदर बिताना है पूरी रात। और गाइस अभी मेरे पास एक और चीज़ बचा हुआ है, रोनी चना। इसे भी मैं खा लेता हूँ गाइस। ये रहा रोनी चना, इसे भी खा ही लेता हूँ। आधा तो मैंने आलू का चिप्स आजमल को दे दिया और अभी मैं ये वाला रोनी चना खाने वाला हूँ। तो चलिए खाता हूँ गाइस। गाइस ये रहा रोनी चना, अब खाता हूँ। ये देखो गाइस, रोनी चना भी मैंने खा लिया और गाइस मेरा खाना पीना हो चुका है कंप्लीट। और गाइस अभी मैं सोने वाला हूँ। अभी गाइस थोड़ा मैं पानी पी लेता हूँ। ये रहा पानी का बोतल। तो चलिए ओपन करके अभी थोड़ा पानी पीता हूँ। ओपन करता हूँ गाइस पानी के बोतल को। अब पीता हूँ गाइस थोड़ा पानी। गाइस जो मेरा पानी का बोतल का ढक्कन है वो नीचे गिर चुका है गाइस, उसे भी मुझे उठाना पड़ेगा। पानी के बोतल को मैं यहाँ पर रखता हूँ और गाइस जाता हूँ मैं अभी नीचे ढक्कन को उठाने। ये रहा गाइस ढक्कन। अभी इसे उठाता हूँ और लगाता हूँ बोतल के अंदर। ये रहा गाइस ढक्कन, लग चुका है। ये देखो गाइस, अब चढ़ता हूँ मैं मेरे झूला के ऊपर, सीढ़ियों से चढ़ता हूँ गाइस और सो जाता हूँ। खाना पीना हो चुका है मेरा कंप्लीट। गाइस आ चुका हूँ मैं मेरे झूला के ऊपर और गाइस मेरा खाना पीना तो हो चुका है कंप्लीट। पेट तो हो चुका है गाइस मेरा एकदम फुल। और गाइस अभी मैं सोने वाला हूँ। गाइस ये देखो गाइस, चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा। ये देखो गाइस, तो चले गाइस अभी मैं सो जाता हूँ मेरे इस झूला के ऊपर। गाइस सोता हूँ कुछ ऐसे करके। और गाइस आपसे मिलता हूँ सुबह। गुड नाइट। गाइस मैं मेरे झूला के ऊपर सोया था और गाइस अचानक से आवाज आ रहा है। ओ भाई साहब, कौन है कौन है कौन है? ओ भाई साहब गाइस, ओ भाई साहब गाइस, चारों तरफ से आवाज आ रहा है। पहले ये सीढ़ी हिल रहा था। ओ भाई साहब गाइस, मुझसे ये चैलेंज कंप्लीट नहीं होगा। पहले ये सीढ़ी हिल रहा था, फिर ये ओ भाई साहब गाइस, ओ भाई गाइस, फिर आवाज आ रहा है। ओ भाई गाइस, मैं जा रहा हूँ, मुझसे ये चैलेंज कंप्लीट नहीं हो पाएगा।